जेव्हा हे पेपर खोय ना याला त्रा यारी का तुझ्या असं एक पजाई हां जेव्हा ठीक बा तीन वारी का लग लग पजाई लो ये जवानी मेरी दे बर का हां ठीक है तीन चंद लगे दो घाटी पीछे घाटी क्या पूछ रहे कर तू बाबू करा चंदे बाबू देख ये भी लोड़ी का चंदे बाबू तेरे वाले होना हां ये वाले होना हम काम लाए वो देखो आ सोचिए आज सांझ पर आज पर हां कैसे ना तू एड़ा कर जेड़ा गलत करा बापू तेरे के स्टेज दे दे स्टाम तू ना आ सनी को पर खड़ा तू आ से बिल पर खदे आज तक ना तू पर खड़ा मीडिया की सारी जेड़ा तुझे पर खड़ा लग रहा ना ते से कने तू गल करा ठीक है ना आ से सच्ची जो नहीं मंदे ना से ना तंत्र सीखे ना मंत्र सीखे ना कोई विदेशी गिरी आ से तेरे सारे चल डाले ठीक है जिस काम करते तेरा पर खड़ा तू पर खड़ा सब राज सर क्या हो रहा था एक गलत नहीं है मैं किसी पर खड़ा तू बड़ा क्रींदर की गलती फिर दस भाई नाम लेना दे फिर भाई पड़ता की गलती है चल शर्मा जी पता क्या है आप परसों भी थे कल भी थे देखो बुरा नहीं माना आपके ही क्रींदे को नहीं पाने आए परसों भी नहीं आए पने आपके क्रींदे को बोल रहा था मैं बोल रहा हूँ क्रींदे को इसमें दो टूकी गली करनी है ये पक्षपात की नहीं चलेगी यहाँ अब काल भी नहीं आए भाई क्रींदे को मारे भी खोट गया हमरे कौन क्रींदा गलत है हम कौन जाने बापू वो जाने वो तुम क्रींदे को बोल रहे हैं तुम इसमें अड़ाई सारी पब्लिक को भी ये करे आप क्रींदे करो ये बोल रहे क्रींदे यही नहीं देनी यार पर खतू सामने लगी बट्टा पहले यही नहीं देनी तू क्या करना कैसे बनाई हो कुछ नहीं कर पाएंगे तुम अपना अंदर से मैल उतारो पहले सीधी सी बात है मेरा बोलने का तो मतलब बापू तू एक बार तू दे ना आज दे आज भीम काला मीटर बोली शादी भेगा फिर करने भाई ने गुड़ की गलती है जिसकी सजा वो दे भूखते जिसकी गलती हो वो क्या लाज है तेरे ना भी थली आनी वाला हुआ सब दूर जी दे अपना परता था दे सीटे दे तू कहीं का भेगा हम आएंगे और तेरे साथ बात आकर भेगा सब आई नहीं मैंने भेगा जो बोला आप कौन बात बीच में गुड़ की गलती हम सुबह करेंगे पर पड़ता दे बेशक अपना पड़ता थोड़ा दिखा उस टाइम में पड़ता देखिए